ओए, ये आज इंडिपेंडेंस डे वाले दिन बंदूक लेके घूम रहे हैं। साले तेरे को तो मैं बताता हूँ। अरे सर क्या हो गया? साले तो इंडिपेंडेंस डे वाले दिन बंदूक लेके घूम रहा है पटरियों पे। मेरे को पता है तू ट्रेन हाईजैक करने आया है। अरे नहीं सर, ये बंदूक तो मैंने अपने पास इसलिए रखी है क्योंकि मेरे को मेरी जान का खतरा है। बेटे जान का खतरा था नहीं, अब होएगा। रुक, मैं हमारे सिंघम सर को बुलाता हूँ। हेलो सर, जल्दी से ट्रेन की पटरी पे आ जाओ, पंगा हो गया। हाँ भाई, कौन नंगा हो गया? अरे सर नंगा नहीं, पंगा हो गया। पटरियों पे बंदूक लेके घूम रहे है ओए। अरे नहीं छोटे भाई, शांत हो जाओ। ओए सर, छोटे भाई बोल रहे हैं आपको। ओए साले तो जेल में चल, तेरा छोटा भाई मैं बनाता हूँ आज। प्लीज इनको बोल दो मेरे को छोड़ दे। अब तो मैं तेरे को तभी छोड़ूंगा जब ये लोग नीचे सब्सक्राइब का बटन दबाएंगे। भाई जल्दी से नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबाओ, मेरे को इस छोटू से बचाओ।